हेलो फ्रेंड्स, बबलीज किचन में आपका स्वागत है। आज मैं आपको पोहा नमकीन बनाना सिखाऊंगी। तो पोहा नमकीन बनाने के लिए मैंने लिया है 200 ग्राम पोहा। इसको मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है। मूंगफली मैंने लिया है 1 कप। मैंने यहाँ पे कच्चा मूंगफली का यूज़ किया है। सूखी हुई लाल मिर्च मैंने ली है 4। अमचूर पाउडर मैंने लिया है 1/4 छोटी चम्मच। काला नमक मैंने लिया है 1/4 छोटी चम्मच। रिफाइंड ऑयल मैंने लिया है थोड़ा ज़्यादा, ये पोहा को फ्राई करने के लिए, तो थोड़ा ज़्यादा तेल का यूज करेंगे। तो चलते हैं अगले प्रोसेस में। यहाँ पे मैंने गैस ऑन करके कढ़ाई गरम किया है हाई फ्लेम पे। कढ़ाई के गरम होते ही हम इसमें तेल डाल देंगे और हाई फ्लेम पे तेल को गरम कर लेंगे। अब तेल जो है गरम हो चुका है। अब हम गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे हमें मूंगफली को फ्राई करेंगे। पहले 1 मिनट ऐसे चलाते हुए हमें मूंगफली को मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है। एक मिनट बाद गैस का फ्लेम हाई करेंगे और हाई फ्लेम पे हम इसे आधा मिनट मूंगफली को हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे। फिर हम इसे छान के निकाल लेंगे। मैंने इसे टिश्यू पेपर पर निकाल लिया है ताकि इसका एक्स्ट्रा ऑयल टिश्यू पेपर में लग के निकल जाए। ये देखिए, मैंने सारा मूंगफली को टिश्यू पेपर पे फ्राई करके निकाल लिया है। फिर हम इसमें सूखी हुई लाल मिर्च डालेंगे। गैस का फ्लेम मैंने मीडियम ही रखा है। इसे हम 10 से 15 सेकंड ऐसे मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। दस से 15 सेकंड बाद हम इसे छान के इसे भी टिश्यू पेपर पे निकाल लेंगे। फिर हम गैस का फ्लेम हाई कर देंगे और तेल को हाई फ्लेम पे गरम कर लेंगे। हाई फ्लेम पे गरम होने के बाद हम गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और ये पोहा को डाल देंगे तेल में फ्राई होने के लिए। देखिए, जैसे ही ये तैर के ऊपर आ जाए हम इसे तुरंत ही निकाल लेंगे छान के, नहीं तो ये जो है जल जाएगा और टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। इसे भी मैंने देखिए छान के इसे टिश्यू पेपर पे निकाल लिया है ताकि इसमें जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो टिश्यू पेपर में लग के निकल जाए। देखिए, मैंने सारा पोहा को निकाल लिया है। फिर हम और जो बाकी का आधा पोहा है इसे भी डाल लेंगे। इसे भी फ्राई करके हम इसे टिश्यू पेपर पे निकाल लिया है। अब हम चलते हैं अगले प्रोसेस में। यहाँ पे मैंने ये फ्राई किया हुआ पोहा ये बाउल में ले लिया है। अब हम इसमें ये अमचूर पाउडर डालेंगे। फिर हम इसमें काला नमक डाल देंगे। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि ये जो पोहा में एक काला नमक और अमचूर अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। देखिए, ऐसे करके मैंने इसे मिला लिया अच्छी तरह से। फिर हम इसमें ये मूंगफली डाल देंगे। इसे भी मिला लें अच्छी तरह से। फिर हम इसमें ये सूखी हुई लाल मिर्च डाल देंगे जो हमने पहले से फ्राई करके रखा था। इसे भी मिला लें अच्छी तरह से। ये देखिए, पोहा नमकीन अब बिल्कुल तैयार है। आप इसे चाय के साथ सर्व करें, बहुत ही टेस्टी लगेगा। आप ये पोहा नमकीन ज़रूर बनाइए, बहुत ही सिंपल रेसिपी है। आप इसे बनाइए और कैसा लगा हमें बताइए। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।